बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। की हाल है तुहाड़ा जी? भले आए नू चंगे आए नू। और सुबह सुबह जो है जी अस्सलाम वालेकुम। आज जी सुबह सुबह की बनने जा रहा है जी, हम बना रहे हैं जी आलू दा पराठा, क्योंकि मौसम बड़ा शानदार हो रहा था, बारिश हो रही थी कराची में। तो बच्चों ने कहा कि भाई हमें तो आलू का पराठा खाना है। हमारा इरादा था कि हलवा पूरी मंगवाई जाए, क्योंकि बारिश बहुत तेज़ हो रही थी। तो उन्होंने कहा नहीं भाई, कोई सुस्ती काहली नहीं चलेगी, आज तो किचन में जाना ही पड़ेगा। तो हमने भी कहा कि भाई चलो बिस्मिल्लाह जी, हम बना ही लेते हैं। तो हमने यहाँ पर बनाया जी आलू के पराठे, बिल्कुल सिंपल से आलू का पराठा बनाया है। कोई धनिया हरी मिर्ची इस टाइप की चीज़ें नहीं डाली, क्योंकि बच्चे बिल्कुल नहीं खाते हैं। तो मैंने सिर्फ यहाँ पर सिंपल आलू बॉयल किए, उसके अंदर लाल मिर्च डाली है, थोड़ी सी हल्दी डाली है, थोड़ा सा धनिया पाउडर डाला है, नमक, गरम मसाला थोड़ा सा डाला है, ब्लैक पेपर थोड़ा सा डाला है, और आमचूर का पाउडर थोड़ा सा डाला है। बस इनफ, यही सारी चीज़ें थी। हाँ, थोड़ा सा ज़ीरा भी क्रश करके डाला था। इसके बाद मैंने इसको बना लिया, और यहाँ पर मैंने जो है आलू का पराठा बिल्कुल मज़ेदार सा पतला पतला सा करके खस्ता खस्ता बना दिया है। अच्छा, पराठे मैं जो हूँ वो बनाती हूँ जी, मैं ऑयल में बनाती हूँ, घी में नहीं बनाती। और चाय बनाई है। नाश्ता करने के बाद जी मैं निकली हूँ रिजविया के लिए, रिजविया सोसाइटी जा रही हूँ। क्यों जा रही हूँ जी? इस वास्ते जा रही हूँ कि मेरे चाचा जी की तबीयत जो है वो ख़राब, तो उनकी आदत को नहीं गई हुई थी मैं काफ़ी दिनों से, क्योंकि हस्बैंड की छुट्टी होती है सैटरडे और संडे। तो इस वजह से मैं रुकी हुई थी कि जैसी उनकी ऑफ़िस की छुट्टी हो तो फिर हम लोग निकले हैं। तो हम बच्चों को रख के सिर्फ मैं और हस्बैंड जो है वो चले गए थे। तो बड़ा ही मज़ा आया। भी रास्ते में इतनी मज़ेदार बारिश हो रही थी, खूब इंजॉय करते हुए हम लोग गुजरे वहाँ से। अच्छा जी, इसके बाद आज की टॉपिक पे बात हो जाए कि आज किस टॉपिक पे बात कर रही हूँ। एक तो ईद का टाइम है, इस तरह बात करनी नहीं चाहिए, मगर क्योंकि टॉपिक बड़ा अहम था इसलिए बात कर रही हूँ कि कल मैंने किसी आंटी की जो है वो वीडियो देखी, किसी की नहीं, शबाना आंटी की वीडियो देखी। तो उस पर वो बता रही थी कि भाई मुनाफिक लोगों के बारे में बता रही थी कि कुछ मुनाफिक सब्सक्राइबर उनके जो हैं वो ऐसे हैं जो उनके वीडियो पर आकर कमेंट करते हैं और उनकी तारीफ़ करते हैं, उनके काम की तारीफ़ करते हैं, और उसके बाद किसी और ख़ातून की वीडियो के ऊपर वो जाते हैं, नहीं वो किसी और की वीडियो के ऊपर जाते हैं, और उसके बाद वहाँ पर जो है वो इनके लिए बैड वर्ड्स यूज़ करते हैं या गलत कमेंट करते हैं। तो जी सवाल यह था मेरा कि अव्वल तो वो सब्सक्राइबर हैं कौन जिनका इनको अच्छी तरह मालूम है कि जो इनके चैनल पर आते रहते हैं, मुस्तकिल व्यूवर्स हैं। और फिर इनको ये भी इल्म है कि किसकी वीडियो पर जाते हैं। भाई वो किसकी वीडियो है जिसके ऊपर जाकर वो जो है वो बैड कमेंट इनके लिए करते हैं, शबाना आंटी के लिए या उनकी फैमिली के मेम्बर्स के लिए। तो अगर वो नाम ले लेती जिस वीडियो का, तो हम भी जाकर देख आते उस वीडियो के नीचे कि किस किस्म के कॉमेंट आए हुए, तो हम ज़्यादा फ़ैसला अच्छी तरह कर सकते। इसलिए हमें भी सही से हमें फ़ैसला करना जो है ना हुआ नहीं। मैं भी इसी उसमें रही कि मैंने कहा पता नहीं वो किसकी वीडियो होगी कि जिसके नीचे जाके लोग शबाना आंटी को जो है वो गलत वर्ड्स यूज़ कर रहे हैं, तो ये अच्छी बात नहीं है। तो मुझे हुआ अगर वो पॉइंट कर देती तो ज़्यादा जो देखने वाले जो सब्सक्राइबर हैं उनके, जो जिनके बारे में वो कह रही थी कि मुनाफिक सब्सक्राइबर जो हैं उनके, तो उनके ऊपर वो बात कर रही थी। तो थोड़ा सा अजीब सा फ़ील हुआ मुझे, खुद अजीब सा रियलाइज़ हुआ कि इतनी बड़ी शबाना आंटी और इस तरह की बात करी कि उनके पास इतना फालतू टाइम है कि वो किसी और की वीडियो के नीचे जाके कमेंट पढ़ती हैं और देखती हैं कि उनके ऊपर किस तरह के कमेंट आए हुए हैं। वटेवर जो भी है। और मौसम खूब ज़बरदस्त हो रहा है, शानदार हो रहा है। और ईद की तैयारियां कैसी चल रही हैं जी? आज मैं आपको दिखाने वाली हूँ अपनी ईद की तैयारी, क्योंकि आज मैं कपड़े प्रेस करूँगी। अपने सारे कपड़े मैं आपको दिखाऊंगी कि मैंने 3-4 दिन के लिए जो भी कपड़े सिलेक्ट किए हैं वो कौन से हैं। बच्चों के कपड़े भी दिखाने वाली हूँ कि कौन कौन से कपड़े बनाए जा रहे हैं। और रस्ते में आप देख सकते हैं ज़बरदस्त किस्म का मौसम हो रहा है, और एक सरप्राइज़ है आपके लिए, वो भी आप ज़रूर लास्ट तक वीडियो देखिएगा। तो एक और बहुत ज़बरदस्त इंटरेस्टिंग किस्म का सब्सक्राइब तैनू मैं देने वाली हूँ। और दूसरा है कि देखो चंगी गल की है, बकरा ईद की चंगी गल की है, बकरा ईद मैसेज की है। बकरा ईद का मैसेज है सेक्रीफाइस करना, कुर्बानी देना। किस चीज़ की कुर्बानी? सिर्फ जानवर की कुर्बानी नहीं है। अल्लाह ताला फरमाते हैं मेरे पास ना ਤੁਹਾਡਾ जो जानवर का गोश्त है वो आता है, ना तुम्हारी खाल आती है, ना तेरी सिर पाए आते, कुछ भी नहीं आते अल्लाह के पास। अल्लाह के पास सिर्फ आपकी नीयत आती है, आपका जो खुलूस है कुर्बानी के अंदर वो जाता है। तो अपनी नीयतों को खालिस करें, अपनी नीयतों को पाक और साफ़ करें जो अल्लाह के हुजूर पहुँचनी है। तो चाहे वो आपकी ज़र्फ़ की हो, आपके चीज़ किसी भी चीज़ की हो ना, उसकी कुर्बानी दे देनी चाहिए। बच्चों के कपड़े से करी थी मैं, छोटू का कुर्ता, बच्ची के कपड़े, बेटे के कपड़े। अच्छा जी, बेटी को चुभने वाली बीमारी थी इसलिए मैंने उसके दूसरा सूट भी प्रेस कर दिया कि उसको जब भी चुभने वाला कुछ हो तो ये पहन ले। ये उसकी ज़रीन आंटी लाई थी उसके अकीके पर, तो मैंने उठा के रख लिया था। मैंने कहा था भाई बकरीद पर काम आ जाएगा, अभी मत पहनो। तो इनके कपड़े हैं, इसको भी मैंने प्रेस कर लिया। और उसके बाद जो ये दुपट्टा है ना, ये थोड़ा सा बड़ा ही औखा काम था भाई। ये दुपट्टा जो नहीं होता है, ये चुन चुन वाले दुपट्टे, तो इसको खोलने में मुझे कोई इतना टाइम लग गया ना, मैं बड़ी परेशान हो गई। इसको खोल खोल के गोल गोल चक्कर आने लग गए मुझे इन्हें खोल खोल के। तो अगर आपके पास कोई सिंपल इसका ज़रिया है इसको खोलने का, तो मुझे प्लीज़ बता दें कि इसको इतनी आसानी से कैसे खोलते हैं। मुझे तो आधा घंटा लग गया इसको खोलने में।
बस समझ लें। और ये है मेरा सूट, फाइनली आपको मैं दिखा रही हूँ अपना ईद का सूट। और ये है मेरा बिन सईद का सूट ही है ये। और इसका दुपट्टा और इस शलवार पे भी एम्ब्रॉयडरी है, इसके ट्राउज़र पे भी दुपट्टा प्रिंटेड है। ये सेकंड डे का है। ये मैंने शायद आपको पहले भी दिखाया था कि मैंने जो है वो गुल अहमद से जो ऑनलाइन परचेज़ किया है ये 2 कुर्तियाँ। और ये है, इसके हैंड पे भी एम्ब्रॉयडरी हुई हुई है, इसका खुला हुआ है यहाँ से भाई, मुझे बताना नहीं आता भाई। बस ये हैं सूट मेरे 3 जोड़े हैं और 2 जोड़े हैं जो हैं वो दर्जन के पास है। उसने वादा किया कि चांद रात तक मुझे पहुँचा देगी कपड़े। अब मैं मुंतज़िर हूँ कि मेरे कपड़े आ जाएँ फाइनली। और नहीं आए तो ये 3 हैं मौजूद, इनको फट से पहन लिया जाएगा। और जो 2 सूट वहाँ पर हैं वो इंशाल्लाह चांद रात तक वो मुझे दे देंगी। ठीक है जी। ये तो स्टिच मैंने ख़रीदे हैं तीनों। भाई स्टिच करवाना बड़ा मुश्किल है भाई, यही हाल होता, फ़ोन करते रहो भाई, फ़ोन करते रहो, यही मसला ही ख़त्म नहीं होता भाई, दर्जन होता। तो इनके ट्राउज़र्स वगैरह सब के सब जो है वो अलमारी में है। और जी फाइनली सरप्राइज़ आ गया जी, मेरा न्यू फ्रिज आ चुका है जो मैं लेकर आई थी कल रात को। और मैंने अपना फ्रिज जो है वो दे दिया ताहिरा को, उनको साफ़ सुथरा करके दे दिया है। और ये मेरा फ्रिज है डॉलिन्स का लिया भाई, क्योंकि मुझे किसी ने कहा था कि डॉलिन्स रिलायबल होता है। एड वास्ते जी मैं डॉलिन्स का जंबो फ्रिज ले आई हूँ। और इन्वेटर है ये, बहुत ही अच्छा, बहुत ज़्यादा इसकी खूबसूरती भी अच्छी है, ग्लास डोर के साथ है। और अंदर जगह बहुत है, बड़ा साइज़ का है जी, तो खूब सारा जो गोश्त आवेगा वो रख सकते हैं मजाक कर रही हैं। तो इस तरह का अच्छा है। एलईडी लाइट लगी हुई है इसके अंदर, एक नीचे की तरफ भी है ये जी, कभी ग्रीन होती है और कभी लाल टूं टाँ करके बजती। कभी कभी मैं खोल के चेक की थी कि अगर ग्रीन और रेड में चेंज होती है, मगर जब ये ग्रीन जलती है फिर कभी ये रेड हो जाती है। इसका कोई समझ में नहीं आया क्यों ये इस तरह की लाइटें मारती है। तो भाई ये सिग्नल लाइट देती है, रेड ग्रीन ब्लू हो जाती है। और ये बड़ा खूबसूरत फ्रिज लगा मुझे, बहुत ही चंगा। अच्छा भाई, इधर सुबह सुबह का टाइम है और गोश्त आ गया था कहीं से कुर्बानी का। और हमने हिस्सा डाला है जी, हम जानवर नहीं लाते, हम हिस्सा डालते क्योंकि हमारे मियाँ को कटवाना और ये सारे काम जो है ना बहुत मुश्किल लगते हैं। तो हमारा हिस्सा पहुँचेगा हमें 4-5 बजे तक। और अभी ईद की सुबह हो चुकी है, तो इस सुबह सुबह पता नहीं किसके यहाँ इतनी जल्दी जानवर भी कट गया और गोश्त भी आ गया। तो उसकी स्मेल साफ़ करने के लिए और इसकी इस तरह पीसेस करके आपने जो है ना वो रख लेने होते हैं। पूरे के पूरे जो लोग रख लेते हैं ना भाई, बाद में फिर इसको काटना जब ये फ्रीज़ हो जाता है ना, बड़ा ही कोई मुश्किल काम है। इसकी स्मेल दूर करने की रेसिपी भी मेरे चैनल पर है। मैंने क्या करना है, इसके ऊपर सिंपल सा आटा लगा के इसको थोड़ी देर के लिए छोड़ देना है। और उसके बाद इसको अच्छी तरह से पानी के नीचे 2-3 दफ़ा धोएंगे तो बिल्कुल आपकी जो इसकी स्मेल और जो एक अजीब प्लेस से निकल रहा होता है ना वो सब साफ़ हो जाता है। मैं मेट्रो से गोश्त लेती हूँ तो मुझे इस तरह से जो है वो डब्बे मिलते हैं, तो ये मैं संभाल के रखती हूँ। अगर मुझे किसी को हिस्सा भी भिजवाना है या मैंने अपने फ्रिज में भी रखना है तो मैं इस तरह रख लेती हूँ। तो ये मेरा फ्रिज में चला गया है जी गोश्त। और ये थी जी इस तरह से सिंपल आपने तरतीब से जो है अपने गोश्त वगैरह जो है इसको स्टोर कर लेना है। और ईद पे ज़्यादा गोश्त नहीं खाना, अनहेल्दी होता है। यहाँ मैंने बनाया है दोपहर में कीमा आलू, मज़ेदार किस्म का। और यही थी मेरा आज का व्लॉग। और आपसे बस यही दुआ है, आपसे यही इल्तिजा है कि इस ईद पर अपने तमाम जितने भी बहन भाई हैं जो मुस्तहिक हैं उनका ख्याल रखें। और बहुत बहुत ईद मुबारक मेरी तरफ से।